आज मैं आप लोगों को अबू धाबी का एक न्यू ट्रैवल डेस्टिनेशन पे लेके जाने वाला हूँ। चलिए शुरू करते हैं। आज मैं और मेरा दोस्त ईस्टर्न मैंग्रोव कायाकिंग वाटर स्पॉट्स में जाने वाले हैं। अभी हम लोग अबू धाबी सिटी में टैक्सी पकड़ा है। सो टैक्सी से उधर जाने के लिए बराबर 15 मिनट लगेगा। ये जो ईस्टर्न मैंग्रोव कायाकिंग वाटर स्पोर्ट जो है, ये तो होटल है। ये होटल का अंदर हम लोग जाने के बाद हम लोग को जो ये वाटर स्पॉट में ये मिलेगा। सो अभी आप लोग देख रहे हैं अंदर का नज़ारा है। कायाक में बैठने के लिए पहले हम लोग जैकेट पूरा पहनना पड़ेगा। कायाक बोटिंग में बैठने से पहले कुछ फॉर्म्स हम लोगों को फिलअप करना पड़ेगा। आज हम लोग कायाक में जाने के लिए रेडी है। चलिए शुरू करते हैं। ओके, मेरा दोस्त है वो फुल रेडी हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। ये थोड़ा गाइड भी दे रहा है कैसे चलाने का है। Paddle like this, right, left, you go straight. If you have paddle left, right, left, you go straight. But if you paddle right, you take it to the left. We will give you more tips, okay? I have another client I have to attend to. But about this. Okay. He show you the way. Okay. So this is how you wear your paddle. Like this. So you dip into the water like this. You don't have to do it like this. If you do like this, it will not go because you need to cool the water. Now I see you took videos of the tips I was giving to them. Nice videos. It's going from YouTube, man. Okay, you just have to sit on the floor. Okay. There you go. Okay. Go, man. 1 minute, right? हम लोगों को इसमें बैठने के लिए पक्का गाइडलाइंस पूरा लिया है। पूरा लेने के बाद हम अभी बोट में बैठा है। Okay. ओके, You shall sit, okay? Let me see. Okay. Okay. Enjoy your time, bro. ओके, थैंक यू वेरी मच। जो पहले हम लोग उधर से स्टार्ट करना पड़ेगा कायाक का। सो इधर से हमें इस एरिया पे जाना पड़ेगा, इस एरिया पे। इस कायाक बोटिंग में आपको एक बोतल पानी देता है और खाने का कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए आप लोग आने के टाइम में कुछ ना कुछ लेके आएगा तो अच्छा है। बहुत भूख लगता है, हम लोग को बहुत भूख लगता है। इधर कुछ नहीं लेके आया, खाली पानी पी रहा है। मैं बात कर रहा है थोड़ा। जाओ भाई, आगे जाओ भाई, बहुत धूप है। एक्चुअली बहुत धूप है इधर। अभी नहीं आने का, शाम को आने का। हाँ सही है। इधर आने का टाइम अच्छा टाइमिंग से शाम का टाइम आपको 4 बजे से 6 बजे तक
अच्छा से इधर बहुत घूम सकता है। मत माइक यार। खोजला भाई पीछे दो भाई, क्या है आगे क्या करेंगे? पीछे दो भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बहुत कुछ होने वाला है, हम लोग बहुत कुछ दिखाने वाले हैं हम लोग आप लोगों को। करेगा। चलिए एक्चुअली एक फ्लोटिंग ब्रिज है, पानी का ऊपर बनाया है। छोटा छोटा मछली आप लोगों को दिखाई देगा इधर। ये किस में बनाया? वो अपना इसका ये है ना पत्ता, कोकोनट नहीं, ये कोकोनट नहीं, ये अपना खजूर का पेड़ का पत्ता है। खजूर का पेड़ का पत्ता से ये बनाया। ग्रे मैंग्रोव। तेज गर्मी के कारण हमारा दोस्त ने कपड़ा पूरा उतार के रखा है। जो उस तरफ से अबुधाबी सिटी, इस तरफ से रीम आइलैंड। ये रीम आइलैंड है। ये जो बना रहा है ये न्यू ब्रिज है, मतलब न्यू ब्रिज बना रहे हैं इधर। ये हरा भरा, हरा नहीं, हरा भरा नहीं, नीला नीला पानी।
मच्छी भी है, मच्छी है तो देखो, छोटा छोटा मच्छी देखो। नहीं नहीं नहीं, इधर देखो, देख छोटा मच्छी, बहुत मच्छी है इधर, बाजू तक का है देखो। मच्छी पकड़ेगा, इधर मच्छी पकड़ के फ्राई करके खाएगा। इस तरफ मोर देन आप लोगों को मैंग्रोव का जो पौधा है, पेड़ आप लोगों को दिखने को मिलेगा। फ्राइडे का दिन है तो बहुत ही रश होता है इधर। कायाक चलाने में बहुत ही मज़ा आया हम लोगों को। कायाक बोटिंग जो है एक यूनिक एक्सपीरियंस है, बहुत ही मज़ा आया। इस जगह का ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग इधर नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को देख सकता है। ऐसे ही हमारा चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे आने वाले दिन पे और भी बहुत कुछ वीडियो हम लोग डालने वाला है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।